अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं इजहार खान। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब। मैं आपको दिखाने वाला हूं कि ह्यूमिडिटी फायर यूनिट ये काम कैसे करता है और किस तरह का होता है, इसमें मेन पार्ट्स कौन कौन से होते हैं। तो इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, लाइक करें, शेयर करें, बेल के बटन को पुश कर दें ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। इससे पहले कि मैं आपको दिखाऊँ, इसके वगैरह कर देता हूँ ताकि टोटल हिसाब में आपको दिखा सकूँ। बैक व्यू में आप देख रहे होंगे यूनिट नज़र आ रहा है। ये भी तकरीबन एच तरह की होता है। इसका मकसद इसलिए इस्तेमाल करते हैं, इसे उन जगहों पे लगाया जाता है जहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है। तो नमी को कम करने के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। ऑपरेशन थिएटर वगैरह में इस्तेमाल होता है, काटन फैक्ट्री में जहाँ पे नमी बहुत ज़्यादा होती है। तो इसको जो होता है AHU को इनपुट देनी होती है, एयर रिटर्न, उसको ये नॉर्मल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हाँ तो दोस्तों, ये जो है फ्रेश एयर वाली साइड नज़र आ रही है, इधर से हवा इंटर होगी और इसके साथ ही फ्री चिल्ड वाटर की लाइनें कोयल है। तो जो फ्रेश एयर इंटर होगी वो जो ना कोयल के अंदर से गुजर कर जाएगी, तो उसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाएगा। उसके ऊपर नज़र आ रही होगी जो रिटर्न लाइन आ रही है अंदर हाल में से, वो आके साथ आगे जाएगी। व्हील में से स्टिकर का व्हील है, इसमें से गुजर के जाएगी, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। पहले बाहर वाला हिस्सा दिखाते हैं। ये चिल्ड वाटर की लाइनें दो नज़र आ रही होंगी आपको ऊपर से। ये इधर प्री कोयल इसको कहते हैं। इसमें दो कोयल लगे हुए हैं चिल्ड वाटर के, एक आउटसाइड पे जिधर से वहाँ आउट होके AHU को जाएगी, उधर भी कोयल लगा हुआ है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हिस्सा इसका फ्रेश एयर का था और ये देखिए नीचे नज़र आ रहा है फ्री कूलिंग और ऊपर इसके रिटर्न एयर डक्ट। तो जो रिटर्न आती है वो लहदा वो कोयल में से अंदर से नहीं जाती, वो लहदा जाती है। तो ये इसका कोयल वाला हिस्सा है, फ्री कोयल, जिधर से फ्रेश एयर इंटर होगी। तो आगे ये फिल्टर लगे हुए हैं, एयर फिल्टर हैं। ये ऊपर फ्रेश एयर का डैम्पर है और रिटर्न का डैम्पर है जो हाल में से आ रही है रिटर्न। ये लैमिनेटर इसको बोलते हैं, ये वाला। ये साउंड को कम करने के लिए होता है, क्योंकि फ्रेश एयर आ रही है तो उसका साउंड काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उसको थोड़ा कंट्रोल करने के लिए ये इस्तेमाल होता है। इधर से दोनों एयर, फ्रेश एयर और रिटर्न आती है इधर से। और ये कोयल आपको नजर आ रहा है सिलिका जेल का, ये रोटेट होता रहता है, आस्ता आस्ता घूमता है। तो इसमें से हवा जो जाती है वो नमी को जज़ब कर लेती है। कुछ नमी उधर से जब प्री कोयल से हवा इंटर आती है तो वो खुश ड्राई हो जाती है, कुछ इसमें से गुजर के जाती है, वो ड्राई होती है। ये आ गया व्हील का बाहर वाला हिस्सा, ये चैन है, ये गियर लगे हुए हैं दो। ये उसको गियर बॉक्स वाली मोटर है जो कंट्रोल करके चलाती है, आस्ता आस्ता इसे रोटेट होना होता है। आगे ये सेंसर लगे हुए हैं, ये सेफ्टी थर्मोस्टेट है।
इसी तरह से ऊपर वो हिस्सा चकोर नज़र आ रहा होगा, तकरीबन व्हील का चौथा हिस्सा है। तो क्वार्टर हिस्सा है जो जिसमें से हीटरों में से एयर गुजर के आती है जो व्हील को ड्राई कर देती है। आगे इसमें से ये जो आपको नज़र आ रहा होगा ब्लोअर है, ये ब्लोअर इस मकसद के लिए इस्तेमाल हो रहा है कि जो फ्रेश एयर और रिटर्न को खींच के इधर से आगे इसने भेजना है AHU को। तो उससे AHU जाने से पहले भी एक क्वाइल लगा हुआ है चिल्ड वाटर का, वो मैंने आपको बताया था, सेकेंडरी क्वाइल उसको बोलेंगे। इधर इसके सेंसरों के बारे में पहले भी मैंने आपको बता दिया था। ये प्रेशर एयर का प्रेशर के लिए लगा हुआ है टाइट, इसको मैं इधर फिक्स कर देता हूँ। ये बाहर आपने डोर पे देख लिया ब्लोअर सक्शन, इधर से ब्लोअर हवा आपको सक्शन करेगा। और आगे ये डोर क्लोज है तो ये फिलहाल मैं आपको नहीं दिखा सकता, ये बंद किए हुए हैं। हाँ तो दोस्तों, हीटर में से ये ब्लोअर हवा लेके वो सिलिका जेल के क्वाइल को ड्राई कर देता है। ये जो एयर होती है 70 डिग्री तक हीट हो जाती है, गर्म हो जाती है। आगे वो हवा इधर से आउट हो जाती है, उधर से क्वाइल से गुजर के। तो ये लगा हुआ, ये इधर ब्लोअर एक लगा हुआ है, ये आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। रीएक्टिवेशन एयर आउट, तो जो वहाँ उधर से अंदर दाखिल होती है वो इधर से बाहर निकल जाती है। तो ये दोस्तों बाहर का इसका सारा व्यू है। अब मैं इसको ना आपको इसका मेन पैनल और डिस्प्ले दिखाता हूँ। ये इसका BMS पैनल है। ये इसका मेन ब्रेकर लगा हुआ इलेक्ट्रिकल पैनल है, और ये नीचे इसका कंट्रोल पैनल है। यहाँ से ये प्रेट होगा, ये मोटरों के ब्रेकर है और ब्लोअर का, हीटरों का सारा इधर ही है कंट्रोल। तो मैं इसके डोर क्लोज करके